तो अभी हम लोग नैनी लेक में एंजॉय कर रहे हैं। हम लोग 5 बजे आए हैं, 5:31 हो रहा है अभी, और ये लास्ट समय होता है टिकट काउंटर पर टिकट कटाने के लिए। और आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग पूरा एंजॉय कर रहे हैं। शाम का वक्त है, काफ़ी मनोरम दृश्य है, ब्यूटीफुल वादियाँ हैं, प्रकृति का सौंदर्य जो कि कितनी भी बार देखो आप, बार-बार देखने की इच्छा होती है।